अगर आप भिंडी की रेगुलर रेसिपी से हटके कुछ डिफरेंट, चटपटा और मसालेदार ट्राई करना चाहते हैं तो दही भिंडी की ये रेसिपी एक बार जरूर ट्राई करें। सबसे पहले भिंडी के एजेस को रिमूव करके सेंटर से उसे स्लिट कर लेंगे। फिर उसमें थोड़ा सा नमक और हल्दी डालकर 70 to 80% तक कुक होने दें एंड उसे सेपरेट बॉल में निकाल लें। अब लेंगे दही, उसमें डालेंगे रोस्टेड बेसन, नमक, हल्दी, लाल मिर्च, काली मिर्च, गरम मसाला, धनिया पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करके रख लें। अब एक पैन में लेंगे ऑयल, उसमें डालेंगे तेज पत्ता, सूखी लाल मिर्च, प्याज, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन और दही का मिक्सचर जो हमने अभी रेडी किया था। अच्छे से इसको भूनना है जब तक ऑयल रिलीज ना हो जाए। उसके बाद इसमें डालेंगे आधा कप पानी। पानी में जब बॉईल आ जाए तो इसमें ऐड कर देंगे भिंडी, थोड़ा सा धनिया और कसूरी मेथी। अच्छे से अब सबको मिक्स कर लें और 2 से 3 मिनट के लिए इसे ढककर पकने देंगे। और तैयार है बहुत ही टेस्टी और चटपटी दही भिंडी। इसे आप रोटी या पराठे के साथ सर्व करें और एंजॉय।